नमस्कार प्यारे साथियों, मैं पिंटू कुमार और आज हम बात करेंगे सर्दी खांसी और ज़ुकाम का घरेलू इलाज। सर्दी खांसी और ज़ुकाम ये एक ही परिवार के रोग हैं और इनके औषधि भी लगभग एक है। अब देखते हैं आपके रसोई में सर्दी खांसी और ज़ुकाम के लिए क्या क्या औषधि है। यह 3 रोगों के सबसे अच्छी औषधि है अदरक या सौंठ। अदरक को ही दूसरे नाम में सौंठ कहते हैं। जब अदरक सूख जाती हैं तो सौंठ बन जाता है। दूसरी सबसे अच्छी औषधि हल्दी है। तीसरी सबसे अच्छी औषधि सर्दी खांसी और ज़ुकाम के चूना है। चौथी सबसे अच्छी औषधि दालचीनी है। पांचवी सबसे अच्छी औषधि किशमिश है। इसके साथ कुछ सहयोगी यानी कम्प्लीमेंट्री औषधि है जो मुख्य औषधि के साथ मिश्रित करके उपयोग किया जाता है। वो है काली मिर्च, तुलसी का पत्ता और शहद। अदरक का रस निकाल लीजिए, उसको हल्का गर्म करके थोड़ा शहद मिला के सुबह खाली पेट, दोपहर और शाम को 1 चम्मच करके पी लीजिए। दूसरा, अदरक के रस के साथ तुलसी का रस मिला लीजिए और हल्का गर्म करके शहद या गुड़ मिला के सुबह खाली पेट, दोपहर और शाम को 1 चम्मच करके ले लीजिए। 1 गिलास देसी गाय के दूध में और चौथाई चम्मच हल्दी मिला के उसको कुछ देर उबाल के रात को सोते समय लेना है। अगर दूध उपलब्ध नहीं है तो पानी से भी ले सकते हैं।